मथुरा। मथुरा से? मथुरा। तो तुम तो पास से ही हो मथुरा से। हाँ, पास से है। तो ये बता तुम इतना टेंशन में क्यों? ये ये मतलब 2 साल तक डॉक्टर ने ऑपरेशन कर दिया ना, ऑपरेशन इसको टेंशन में चल रहे थे ना? क्या इसकी कोई इलाज नहीं है क्या? ला देते, मेरे को मना कर रहा हूँ। बस ये दिक्कत यही क्या, जैसे काम करे ना, झुक के बैठे काम कर ले तो दर्द है जाओ बहुत हो रहा है। हाँ, अगर तुम्हें झुकने में, बैठने में, कूदने में, वजन उठाने में दर्द है तो इनकी एक्सरसाइज करके दिखाइए। ज्यादा बीमार है, इनकी एक्सरसाइज करके दिखा, इनकी दिखा तुम एक्सरसाइज करके। ये तो पहले भी कर रहे ये इन्हें दिखाइए, ज्यादा बीमार है सब में ज्यादा। ठीक है, हल्के भी यही है। देखिए वजन उठाओ, झुको। हाँ, झुक तो पहले भी लगा, कोई दिक्कत नहीं। झुकने में दर्द नहीं आ रहा? पहले झुकने में दर्द आ रहा तुम्हारे ना, पहले मतलब कि ऐसे मतलब ज्यादा काम कर लेगा ना, जो झुकेगा जो दर्द होगा। ज्यादा काम करना कोई रोक टोक नहीं है। जैसे तुम्हें पहले तकलीफ आती है वो चेक कर लो। वो तो फिर ऐसे हो, मतलब जैसे मैं यहाँ से ट्रीटमेंट करा के चले जाऊँ, यहाँ से ट्रीटमेंट करा ये जैसे गए एक सेटिंग 2 सेटिंग में ऐसा होता है। पहली सेटिंग में कभी कभी दर्द पड़ता है, दूसरी सेटिंग में एडजस्ट होती है बॉडी, तीसरी सेटिंग में काम करने लगती है बॉडी। तो ऐसा है बॉडी का, ऐसा कुछ जादू तो है नहीं हमारे पास। वो मान रहे हैं। मगर अब ये बता, तुम्हारे सर हल्का हुआ? हाँ, पहले से बॉडी हल्का हुआ? और कहीं भी दर्द है बॉडी में? अभी तो कहना तुम्हें ना, इंजेक्शन तो नहीं खिलाया? तू तो भाग दौड़ो, टेंशन फ्री जिंदगी जियो, इतना टेंशन लो ही मत दिमाग में। क्योंकि नए बच्चे ज्यादा टेंशन लेते हैं ना, घर वालों को परेशान करेंगे, गुस्सा करेंगे, काम न करेंगे, मैं जाना जा रहा हूँ, मैं माना जा रहा, तो इसलिए समझाना पड़ता है आप लोगों को। क्योंकि वो ये पहले जो डॉक्टर ने मना करी कि थोड़ा बहुत काम ना करना, तो पहले जो इलाज चलो करो वो वहाँ जब ना काम ना करो, फिर यहाँ से ट्रीटमेंट करा के बाद फिर काम करो। वही तो, जब बॉडी खुलेगी थोड़ा थोड़ा दर्द छोड़ती है। तो मतलब कहने में ये बताइए, जब डॉक्टर मना कर देते हैं, मुझसे पूछ लो, डॉक्टर ये कह देंगे आप झुके ना, डॉक्टर कहेंगे आप बेड रेस्ट करें, डॉक्टर ये कह देंगे आप काम ना करें, डॉक्टर ये कह देंगे सीढ़ी न चलाएं, डॉक्टर ये कह देंगे गाड़ी ना करो, गाड़ी मत चलाओ, डॉक्टर ये कह देंगे कॉलर बोन, ये कह देंगे बेल्ट लगा दो, डॉक्टर फिर बाद में कह देंगे कॉलर बोन लगाओ। शायद इन्होंने लगाया होगा कॉलर बोन, लगाया कुछ दिन नहीं लगाया। तो ये जो गर्दन हमारी घूमती है तो हम फिर ऐसे देखते हैं, जैसे ये देख रहे थे ऐसे करते, ऐसी आई थी। आपसे यही कहूंगा, आप यंग बच्चे हैं, आप खुश रहें और काम करें, कूदें, भागे, दौड़े, बस हमें दर्द बढ़ा के लिया ना। बस ये कहते हैं डॉक्टर साहब मेरी यहाँ दर्द आता है, बस मुझे हम ठीक कर देंगे। बस आपको खुश रहना है, हंसना है, ठीक है, माइंड को सेट रखना है। तुम्हें समझाना है, इन्हें नहीं समझाना, क्योंकि ये बीमारी से बहुत आगे निकल गए, आप नहीं निकले। तो अभी आप बीमारी से आगे नहीं निकले, आप नाइलाज नहीं है, ये नाइलाज हो चुके, ये और ये दोनों, वो भी नहीं थे। तो आप माइंड में डिस्टर्ब न रखें, खुश हैं आप हमारे इलाज से? ठीक है, जैसे यंग बच्चे आ सकते हैं बिल्कुल। भैया जाकर मतलब दिक्कत हुआ, पहले आके ट्रीटमेंट एक बार चेकअप करो, मतलब जाकर जहाँ तक ठीक नहीं आ रहे हो, एक बार आके ट्रीटमेंट देख लो, लेकिन फायदा मिले तो आओ, ना मिले तो बिल्कुल मत आओ। नहीं बिल्कुल, आप फिर भी ठीक कर देते हैं हम। वो बात अलग है, मतलब कि ज्यादा फायदा मिलता है फिर वो तो आवेगा। जिस फायदा ना मिले वो क्या, वीडियो के माध्यम से कह रहे हैं, अगर जिस पेशेंट को हमें पता है कि हम इन्हें ठीक नहीं कर पाएंगे, जैसे तो हम इनसे पैसे नहीं लेंगे, फिर इन्हें बताएंगे भी नहीं कि हम ठीक नहीं कर पाएंगे, मगर इनसे पैसे भी नहीं लेंगे। और अगर तुम्हें ठीक कर देंगे तो तुमसे लड़के पैसे लेंगे। हाँ, तो वो तो है फिर। इन्हें ठीक नहीं कर पाते हम तो फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट देते हैं फिर। बिल्कुल, वो हम ये पहले ही बोली है। हम ये कह देते कि आप 1 महीने में इलाज लें, हमारा 2 महीने में इलाज लेंगे। अगर आपको फायदा मिले तो हम जब पैसे लेंगे, अगर नहीं फायदा मिलेगा तो 1 रुपया नहीं लेंगे। आप नजदीकी डॉक्टर को दिखाते रहो फिर, क्योंकि जब आप नया इलाज हो चुके तो हम पैसे क्या करेंगे आपका? बिल्कुल कुछ ना करेंगे, उस पैसे को नहीं लेते फिर हम। जो पैसा जिसका बेकार जाए उसे नहीं लेंगे, क्योंकि अगर आपकी हाई पड़ी तो वह कहाँ जाएगी वो? वही है भाई, आप बेशक पैसा देंगे मगर अंदर से तो आप संतुष्ट न होंगे। तो बेचिंता हुआ पूरा काम करो, खेला कूदा।